दमोह में भी लगातार बारिश होने से नाले उफान पर आ गए हैं। कुम्हारी से देवरी सगोनी की ओर जाने वाली मार्ग में देवरी रतन का ये नाला हर साल बाधक बनता है। इस वजह से यहाँ आवागमन जो है वो ठप पड़ जाता है और रास्ता बंद होने से छात्र छात्राओं को भी स्कूल जाने में परेशानी होती है। और तो और यहाँ शिक्षक भी शाला पहुंचने के लिए पानी उतरने का इंतजार करते हैं।